जय श्री राम प्यारे। रामायण पढ़ना बहुत अच्छा होता है। सिर्फ पहले राम फिर काम। चतुर्थ सोपान किष्किंधा कांड चल रहा है। बहुत प्यारा संवाद है। आज प्रभु श्री राम जी और लक्ष्मण जी बैठे हुए हैं। बरखा ऋतु है। सुंदर सुंदर बातें प्रभु श्री राम जी लक्ष्मण जी से कहते हैं। विस्तार से सुने। चौपाइयों में बहुत ज्ञान है, बहुत प्यारा ज्ञान है। उदाहरण देकर प्रभु आज लक्ष्मण जी को ज्ञान दे रहे हैं, जीव के कल्याण के लिए। बहुत सुंदर संवाद है। विस्तार से सुने। आप भी पढ़ें हमारे साथ। पाठ अच्छा लगे सपोर्ट जरूर करें। कमेंट में जय श्री राम जरूर लिखें। चैनल के पूरे परिवार, आप सभी सज्जन जो रोज पाठ सुनते हैं, लाइक करते हैं, कमेंट करते हैं, प्यारे प्यारे सभी भाई बहन, सभी सज्जन, आने वाले सभी सज्जन, आप सभी को जय जय सीताराम। बहुत बहुत आभार। नाथ सकल संपदा तुम्हारी, जय सिया राम। मैं सेवक समेत सुत नारी, जय सिया राम। जय सिया राम, जय जय सिया राम। जय सिया राम, जय सिया राम, जय जय सिया राम, जय सिया राम। गोस्वामी तुलसी बाबा कहते हैं, देवादेव महादेव माँ पार्वती को कथा सुना रहे हैं। भोले बाबा माँ पार्वती से कहते हैं, हे उमा, श्री राम जी छोटे भाई लक्ष्मण जी से भक्ति, वैराग, राजनीति और ज्ञान की अनेकों कथाएं कहते हैं। वर्षा काल में आकाश में छाए हुए बादल गरजते हुए बहुत ही सुहावने लगते हैं। श्री राम जी कहने लगे, हे लक्ष्मण, देखो मोरों के झुंड बादलों को देखकर नाच रहे हैं। जैसे बैराग में अनुरक्त गृहस्थ किसी विष्णु भक्त को देखकर हर्षित होते हैं। यहाँ तक विस्तार कल के पाठ में आगे सुने। घन घमंड नभ गरजत घोरा, जय सिया राम। प्रियाहीन डरपत मन मोरा, जय सिया राम। दामिनी दमक रहन घन माही, जय सिया राम। खल कै प्रीति जथा थिर नाही, जय सिया राम। आकाश में बादल घुमड़ घुमड़ कर घोर गर्जना कर रहे हैं। प्रिया, सीता जी के बिना मेरा मन डर रहा है। बिजली की चमक बादलों में ठहरती नहीं, जैसे दुष्ट की प्रीति स्थिर नहीं रहती। बरसहि जलद भूमि नियराए, जय सिया राम। जथा नवहि बुध विद्या पाए, जय सिया राम। बूंद आघात सहई गिर कैसे, जय सिया राम। खल के बचन संत सहजय से, जय सिया राम। प्रभु श्री राम जी लक्ष्मण जी से कहते हैं, बादल पृथ्वी के समीप आकर नीचे उतरकर बरस रहे हैं। जैसे विद्या पाकर विद्वान नम्र हो जाते हैं। बूंदों की चोट पर्वत कैसे सहते हैं, जैसे दुष्टों के वचन संत सहते हैं। प्रभु बोले, हे लक्ष्मण, क्षुद्र नदी भरी चली तराई, जय सिया राम। जस थोरहु धन खलइ तराई, जय सिया राम। भूमि परतवा ढावर पानी, जय सिया राम। जन जीवहि माया लपटानी, जय सिया राम। बाबा कहते हैं, प्रभु बोले, हे लक्ष्मण, छोटी नदियां भरकर किनारों को तुड़ाती हुई चली, जिससे थोड़े धन से भी दुष्ट इतरा जाते हैं, मर्यादा त्याग देते हैं। पृथ्वी पर पड़ते ही पानी
गंदला हो गया है, जैसे शुद्ध जीव के माया लिपट गई, शुद्ध जीव के जैसे माया लिपट गई हो। समिति समिति जल भर ही तलावा, जय सिया राम। जिमि सदगुण सज्जन पहियावा, जय सिया राम। सरिता जल जल निधि महु जाई, जय सिया राम। होई अचल जिमि जीव हरि पाई, जय सिया राम। बाबा कहते हैं, प्रभु बोले, हे लक्ष्मण, जल एकत्र हो होकर तालाबों में भर रहा है। जैसे सद्गुण एक एक कर सज्जनों के पास चले जाते हैं, नदी का जल समुद्र में जाकर वैसे ही स्थिर हो जाता है, जैसे जीव श्री हरि को पाकर अचल आवागमन से मुक्त हो जाता है। नाथ सकल संपदा तुम्हारी, जय सिया राम। मैं सेवक समेत सुत नारी, जय सिया राम। हरित भूमि तृण संकुल, समुझ परई नहीं पंथ। जिमि पाखंड बाधते, गुप्त होहि सदग्रंथ। सियावर रामचंद्र की जय। बाबा बोले, प्रभु कहते हैं, पृथ्वी घास से परिपूर्ण होकर हरी हो गई है, जिससे रास्ते समझ नहीं पड़ते। जैसे पाखंड मत के प्रचार से सदग्रंथ गुप्त लुप्त हो जाते हैं। नाथ सकल संपदा तुम्हारी, जय सिया राम। मैं सेवक समेत सुत नारी, जय सिया राम। दादुर धुनि चहु दिशा सुहाई, जय सिया राम। वेद पढ़ई जनु बटु समुदायी, जय सिया राम। नव पल्लव भय बिटप अनेका, जय सिया राम। साधक मन जस मिले विवेका, जय सिया राम। बाबा कहते, चारों दिशाओं में मेढकों की ध्वनि ऐसी सुहावनी लगती है, मानो विद्यार्थियों के समुदाय वेद पढ़ रहे हों। अनेकों वृक्षों में नए नए पत्ते आ गए हैं, जिससे वे ऐसे हरे भरे एवं सुशोभित हो गए हैं, जैसे साधक का मन विवेक ज्ञान प्राप्त होने पर हो जाता है। अर्क जवास पात बिनु भयो, जय सिया राम। जस सुराज खल उद्दम गयो, जय सिया राम। खोजत कतहु मिलहि नहीं धूरी, जय सिया राम। करई क्रोध जिमि धर्महि दूरी, जय सिया राम। बाबा कहते हैं, प्रभु बोले, मदार और जवासा बिना पत्ते के हो गए, उनके पत्ते झड़ गए। जैसे श्रेष्ठ राज्य में दुष्टों का उद्यम जाता रहा, उनकी एक भी नहीं चलती, धूल कहीं खोजने पर भी नहीं मिलती। जैसे क्रोध धर्म को दूर कर देता है, अर्थात क्रोध का आवेश होने पर धर्म का ज्ञान नहीं रह जाता। शशि संपन्न सोहमहि कैसी, जय सिया राम। उपकारी कै संपत्ति जैसी, जय सिया राम। निशितम घन खदोत विराजा, जय सिया राम। जनुदम्भी कर मिला समाजा, जय सिया राम। बाबा कहते हैं, अन्न से युक्त लहलहाती हुई खेती से हरी भरी पृथ्वी कैसी सुशोभित हो रही है, जैसी उपकारी पुरुष की संपत्ति रात के घने अंधकार में जुगनू शोभा पा रहे हैं, मानो दंभियों का समाज आ जुटा हो। प्रभु बोले, हे लक्ष्मण,
महावृष्टि चले होठ कियारी जय सिया राम। महावृष्टि चले फोट कियारी जय सिया राम। जिमे स्वतंत्र भय बिगरही नारी जय सिया राम। कृषि निवारै चतुर किसाना जय सिया राम। जिमे बुध तजहि मोह मद माना जय सिया राम। भारी वर्षा से खेती की क्यारियां टूट चली हैं, जैसे स्वतंत्र होने से स्त्रियां बिगड़ जाती हैं। चतुर किसान खेतों को निरा रहे हैं, उनमें से घास आदि को निकाल कर फेंक रहे हैं। जैसे विद्वान लोग मोह मद और मान का त्याग कर देते हैं। देखियत चक्रवाक खग नाही जय सिया राम। कलहि पाए जिमि धर्म पराहि जय सिया राम। ऊसर बरसै तृण नहीं जामा जय सिया राम। जिमि हरि जनहिय उपजन कामा जय सिया राम। बाबा कहते हैं चक्रवाक पक्षी दिखाई नहीं दे रहे हैं, जैसे कलयुग को पाकर धर्म भाग जाते हैं। ऊसर में वर्षा होती है पर वहां घास तक नहीं उगती। जैसे हरि भक्त के हृदय में काम नहीं उत्पन्न होता। विविध जंतु संकुल मही ब्राजा जय सिया राम। प्रजा बाढ़ जिमि पाए सुराजा जय सिया राम। जहाँ तहाँ रहे पथिक थकी नाना जय सिया राम। जिमि इंद्रिय गण उपजे ज्ञाना जय सिया राम। प्रभु कहते हैं लक्ष्मण, पृथ्वी अनेक तरह के जीवों से भरी हुई उसी तरह शोभायमान है, जैसे सुराज पाकर प्रजा की बुद्धि होती है। जहाँ तहाँ अनेक पथिक थक कर ठहरे हुए हैं। जैसे ज्ञान उत्पन्न होने पर इंद्रियां शिथिल होकर विषयों की ओर जाना छोड़ देती हैं। जब ज्ञान उत्पन्न हो जाता है तो इंद्रियां जो हमारी अपने मन का करती हैं, जब ज्ञान हो जाता है तो इंद्रियों को हम रोक लेते हैं। हमें समझ आ जाती है कि किसी की ना तो बुराई सुने, ना बुराई कहें, ना देखें। मन बुद्धि से अपने को रोक लेते हैं। जब मन को रोक लेते हैं, इंद्रियां शिथिल हो जाती हैं, तब विषयों की ओर जाना छोड़ देती है, अपने आप ही नहीं जाती। मन शांत हो जाता है, वैराग्य आ जाता है। प्रभु बोले, नाथ सकल संपदा तुम्हारी जय सिया राम। मैं सेवक समेत सुत नारी जय सिया राम। कबहु प्रबल बामारुत जहाँ तहाँ मेघ बिलाए। जिमि कपूत के उपजे कुल सधर्म नसाहि। सियावर रामचंद्र की जय। प्रभु कहते हैं लक्ष्मण, कभी कभी वायु बड़े जोर से चलने लगती है, जिससे बादल जहां तहां गायब हो जाते हैं। जैसे कुपुत्र के उत्पन्न होने से कुल के धर्म, उत्तम धर्म, श्रेष्ठ आचरण नष्ट हो जाते हैं। कबहु दिवस मानि बिड़तम कबहु प्रगट पतंग। बिनसै उपजै ज्ञान जिमि पाई कुसंग सुसंग। सियावर रामचंद्र की जय। कभी बादलों के कारण दिन में घोर अंधकार छा जाता है और कभी सूर्य प्रकट हो जाते हैं। जैसे कुसंग पाकर ज्ञान नष्ट हो जाता है और सुसंग पाकर उत्पन्न हो जाता है। कुसंग पाकर जैसी संगति होती है वैसी ही रंगत हो जाती है।
प्रभु बता रहे हैं कि कुसंग पाकर ज्ञान नष्ट हो जाता है और सुसंग पाकर उत्पन्न हो जाता है। जब संगत अच्छी होती है तो जो दबा ज्ञान रहता है भीतर वो उभर आता है, आनंद आता है। नाथ सकल संपदा तुम्हारी, जय सिया राम। मैं सेवक समेत सुत नारी, जय सिया राम। वर्षा विगत शरद ऋतु आई, जय सिया राम। लक्ष्मण देखो परम सुहाई, जय सिया राम। फूले कांस सकल मई छाई, जय सिया राम। जनवर खाकृत प्रगट बुढ़ाई, जय सिया राम। प्रभु कहते हैं लक्ष्मण देखो, वर्षा ऋतु बीत गई और परम सुंदर शरद ऋतु आ गई। फूले हुए कांस से सारी पृथ्वी छा गई, मानो वर्षा ऋतु ने कांस रूपी सफेद बालू के रूप में अपना बुढ़ापा प्रकट किया है। उदित अगस्त्य पंथ जल सोखा, जय सिया राम। जिमिलो भई सोख संतोषा, जय सिया राम। सरिता सर निर्मल जल सोहा, जय सिया राम। संत हृदय जस गत मद मोहा, जय सिया राम। प्रभु बोले हे लक्ष्मण, अगस्त के तारे ने उदय होकर मार्ग के जल को सोख लिया है। जैसे संतोष लोभ को सोख लेता है, नदियां और तालाबों का निर्मल जल ऐसी शोभा पा रहा है जैसे मद और मोह से रहित संतों का हृदय। रस रस सोख सरित सर पानी, जय सिया राम। ममता त्याग करहि जिमि ज्ञानी, जय सिया राम। जानि शरद ऋतु खंजन आए, जय सिया राम। पाई समय जिमि सुकृत सुहाए, जय सिया राम। नदी और तालाबों का जल धीरे धीरे सूख रहा है। जैसे ज्ञानी विवेकी पुरुष ममता का त्याग कर देते हैं। शरद ऋतु जानकर खंजन पक्षी आ गए, जैसे समय पाकर सुंदर सुकृत आ जाते हैं, पुण्य प्रकट हो जाते हैं। पंक नरेनु सोह जिमि धरनी, जय सिया राम। पंक नरेनु सोह सिधरनी, जय सिया राम। नीति निपुण नृप कै जस करनी, जय सिया राम। जल संकोच विकल भई मीना, जय सिया राम। अबुध कुटुंबी जिमि धनहीना, जय सिया राम। बाबा कहते हैं प्रभु बोले न कीचड़ है न धूल, इससे धरती निर्मल होकर ऐसी शोभा दे रही है जैसे नीति निपुण राजा की करनी। जल के कम हो जाने से मछलियां व्याकुल हो रही हैं, जैसे मूर्ख विवेक शून्य कुटुंबी गृहस्थ धन के बिना व्याकुल होता है। बिनु घन निर्मल सोह आकाशा, जय सिया राम। हरिजन युव परिहरे सब आशा, जय सिया राम। कहूँ कहूँ वृष्टि सारदी थोरी, जय सिया राम। को एक पाव भगति जिमि मोरी, जय सिया राम। बाबा कहते हैं बहुत सुंदर वचन प्रभु कह रहे हैं कि बिना बादलों का निर्मल आकाश ऐसा शोभित हो रहा है जैसे भगवत भक्त सब आशाओं को छोड़कर सुशोभित होते हैं। कहीं कहीं बिरले ही स्थानों में शरद ऋतु की थोड़ी थोड़ी वर्षा हो रही है, जैसे कोई बिरले ही मेरी भक्ति पाते हैं। जैसे कोई प्रभु कह रहे हैं कि जैसे कोई बिरले ही मेरी भक्ति पाते हैं। नाथ सकल संपदा तुम्हारी, जय सिया राम।
मैं सेवक समेत सुत नारी जय सिया राम। चले हरसित जी नगर नृप तापस बनिक भिखारे। जिमि हरि भगति पाई श्रम तजहि आश्रमी चारे। सियावर रामचंद्र की जय। शरद ऋतु पाकर राजा, तपस्वी, व्यापारी और भिखारी क्रमशः विजय तब व्यापार और भिक्षा के लिए हर्षित होकर नगर छोड़कर चले, जैसे श्री हरि की भक्ति पाकर चारों आश्रम वाले नाना प्रकार के साधन रूपी श्रमों को त्याग देते हैं। नाथ सकल संपदा तुम्हारी जय सिया राम। मैं सेवक समेत सुत नारी जय सिया राम। सुखी मीन जय नीर अगाधा जय सिया राम। जिमि हरि शरण नए को बाधा जय सिया राम। फूले कमल सोह सर कैसा जय सिया राम। निर्गुण ब्रह्म सगुण भय जैसा जय सिया राम। निर्गुण ब्रह्म सगुण भय जैसे जय सिया राम। जो मछलियां अथाह जल में हैं वे सुखी हैं, जैसे श्री हरि के शरण में चले जाने पर एक भी बाधा नहीं रहती। कमलों के फूलने से तालाब कैसी शोभा दे रहा है, जैसे निर्गुण ब्रह्म सगुण होने पर शोभित होता है। गुंजत मधुकर मुखर अनुपा जय सिया राम। सुंदर खगर नाना रूपा जय सिया राम। चक्रवाक मन दुख निसिपेखी जय सिया राम। जिमि दुर्जन पर संपत्ति देखी जय सिया राम। जिमि दुर्जन पर संपत्ति देखी जय सिया राम। बाबा कहते हैं, प्रभु बोले हे लक्ष्मण, भौरे अनुपम शब्द करते हुए गूंज रहे हैं तथा पक्षियों के नाना प्रकार के सुंदर शब्द हो रहे हैं। सुंदर शब्द हो रहे हैं। रात्रि देखकर चकवे के मन में वैसे ही दुख हो रहा है, जैसे दूसरे की संपत्ति देखकर दुष्ट होता है। दूसरे की संपत्ति देखकर जो दुष्ट होते हैं वे दुखी होते, उनको खुशी नहीं होती। दूसरे की संपत्ति को देखकर दुष्ट को होता है। प्रभु कहते हैं, चातक रटत त्रसाति हो। चातक रटत त्रसाति हो ही जय सिया राम। जिमि सुख लहाई न शंकर द्रोही जय सिया राम। सरदा तप निशि शशि अपहरही जय सिया राम। संत दरस जिमि पातक टरई जय सिया राम। पपीहा रट लगाए हैं, उसको बड़ी प्यास है, जैसे श्री शंकर जी का द्रोही सुख नहीं पाता। सुख के लिए झींकता रहता है। शंकर जी का द्रोही सुख कैसे पा सकता है? झींकता रहता है। शरद ऋतु के ताप को रात के समय चंद्रमा हर लेता है, जैसे संतों के दर्शन से पाप दूर हो जाते हैं। संतों के दर्शन हो जाएं, दर्शन से ही पाप दूर हो जाते हैं। प्रभु कह रहे हैं, देखिए चकोर समुदाय जय सिया राम। चितवहि जिमि हरि जन हरि पाए जय सिया राम। मसक दंस बीते मत्रासा जय सिया राम। जिमि द्विज द्रोह किए कुल नासा जय सिया राम। चकोरों के समुदाय चंद्रमा को देखकर इस प्रकार टकटकी लगाए हैं, जैसे भगवत भक्त भगवान को पाकर उनके निर्मेष नेत्रों से दर्शन करते हैं। मच्छर और डांस
जाड़े के डर से इस प्रकार नष्ट हो गए हैं, जैसे ब्राह्मण के साथ बैर करने से कुल का नाश हो जाता है। ब्राह्मण के साथ बैर करने से कुल का नाश हो जाता है। ब्राह्मण से कभी बैर नहीं करना चाहिए। प्रभु कह रहे हैं, नाथ सकल संपदा तुम्हारी, जय सिया राम। मैं सेवक समेत सुत नारी, जय सिया राम। प्रभु कहते हैं, भूमि जीव संकुल रहे, गए शरद ऋतु पाए। सद्गुरु मिले जाहि जिमे, संशय भ्रम समुदाय। सियावर रामचंद्र की जय। वर्षा ऋतु के कारण पृथ्वी पर जो जीव भर गए थे, वह शरद ऋतु को पाकर वैसे ही नष्ट हो गए, जैसे सतगुरु के मिल जाने पर संदेह और भ्रम के समूह नष्ट हो जाते हैं। नाथ सकल संपदा तुम्हारी, जय सिया राम। मैं सेवक समेत सुत नारी, जय सिया राम। प्यारे, आगे का पाठ आपको कल सुनाएंगे। पूरा पाठ सुनने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। और जो रोज सुनते हैं, पाठ करते हैं, प्यारे प्यारे कमेंट करते हैं, उन सभी भाई बहन, और वीडियो पहली बार देख रहे हैं प्यारे, तो इस चैनल में आपको पूरी रामायण अपलोड मिलेगी। अच्छा लगे तो एक बार जरूर देखें। और आपको बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, जय श्री सीताराम। खुश रहें, मस्त रहें, स्वस्थ रहें।